तो कराची में सुबह से जारी बारिश के बायस शहर की सबसे बड़ी शाहराह फैसल पर कई मकामात पर पानी जमा है, जबकि ट्रैफिक के शदीद दबाव के बायस दफातर जाने वालों को भी शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसी बारे में मजीद तफसीलात देंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ चांद नवाब से। चांद नवाब बताएगा, बारिश हो चुकी है और उसके बाद पानी जमा हो चुका है, पानी के बायस किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है शहरियों को? कि कराची में बारान रहमत का सिलसिला जारी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मेन शाहरा फैसल पर। ये वो शाहरा फैसल है जो वीवीआईपी कहलाती है, लेकिन यहाँ ट्रैफिक की रवानगी भी मुतासिर हो रही है। बड़ी तादाद में जो मोटरसाइकिल पर यहाँ से लोग जा रहे थे, उनकी मोटरसाइकिल बंद हो गई है। आज तो मोटर मैकेनिकों की भी चांदी हो गई है, क्योंकि जगह जगह मोटरसाइकिलें पानी में बंद हो गई है। और ये मेन शाहरा जहाँ पानी जमा है और जिसकी पानी की वजह से जो ट्रैफिक भी मुतासिर हो रही है, जगह जगह पानी जमा हो गया। लेकिन ये जो बारिश है कराची के शहरियों के लिए बारान रहमत की जगह जहमत बन गई है। लेकिन फिर भी कराची के अवाम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं कि जो गर्मी थी उसका जोर टूटा और बारिश से मज़े दोबारा हो गया है। खूब बारिश हो रही है, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है कराची में। आज कि कराची वालों को जो गर्मी में मरी जाना चाहते थे, लेकिन आज उन्हें मरी जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कराची ही जो है आज मरी जैसा सुहाना मौसम हो गया है कराची का। जी।